बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मॉनसून बारिशों के एक और नए ताकतवर सिलसिले के बायस आज से कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में शुरू होने वाली मॉनसून की तूफ़ानी बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। महकमा मौसम डॉक्टर हनीफ की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक बारिशों का एक और नया सिलसिला आज कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में दाखिल होगा, जिसके बायस आज से आने वाले 2 से 3 रोज़ के दौरान कराची, हैदराबाद, सक्खर, नवाबशाह, लालकाना, बदीन, ठट्ठा, थरपारकर, नगर पारकर, उमरकोट, मिठी, इस्लामकोट, छाछड़ो, सांगड़, नवाबशाह, मोरो, नौशेरा फिरोज, कंडियारो, दादू, कमर, शदरकोट, पनवाकिल, खैरपुर समेत सिंध के तमाम इलाकों में कहीं हल्की से तेज़ तो बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है, जबकि इस दौरान बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश हो सकती है, खासकर जो कि थरपारकर, नगर पारकर, उमरकोट, मिठी के इलाकों में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश का इम्कान है। ताहम इस दौरान सिंध के तमाम इलाकों में कहीं हल्की से तेज़ तो बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है, जबकि बारिशों का यह सिलसिला वक्फे से आने वाले 2 से 3 रोज़ के दौरान कराची समेत सिंध के बेशतर इलाकों में जारी रहेगा।